हे गाइस, मेरा भाई नवीन, आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो A79 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम सॉल्यूशंस के बारे में। तो गाइस अगर आपके फ़ोन्स में आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है, जैसे कि आपके फ़ोन्स में आपको किसी भी चीज़ का साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, आपके फ़ोन्स में आपको जब भी कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह प्राप्त होता है तो आपके फ़ोन्स में नोटिफिकेशन के साथ आपको साउंड शो नहीं करता, साउंड प्राप्त नहीं होता, तो आप कैसे यह प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स में जाइएगा एंड नीचे में आप साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आप क्या करिएगा, पहले तो आप वाइब्रेट ऑन रिंग के ऑप्शन को यहाँ से इनेबल कर दीजिएगा, ऑन कर दीजिएगा। तो गाइस इससे क्या होगा कि आपको जब भी कोई भी इनकमिंग कॉल्स वगैरह प्राप्त होगा तो आपके फ़ोन्स में रिंगटोन के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा, तो आप इसे यूज़ कर सकते। साउंड मोड की बात करेगा इस, तो यहाँ पे आपके फ़ोन्स में अगर आपने यहाँ पे साइलेंट मोड का ऑप्शन सेलेक्ट किया होगा तो यहाँ से आप परमानेंटली हमेशा के लिए रिंगिंग वाला ऑप्शंस को सेलेक्ट कर दीजिएगा। तो इससे क्या होगा कि आपको जब भी कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह प्राप्त होगा, नोटिफिकेशन शो करेगा, तो आपको नोटिफिकेशन के साथ साउंड भी सुनाई देगा। एंड यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम एंड नोटिफिकेशन वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से आप कम ज़्यादा कर दीजिएगा, इंक्रीज कर दीजिएगा। एंड यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन्स में रिंगटोन सेट है या नहीं। अगर आपके फ़ोन्स में रिंगटोन सेट नहीं होगी तो यहाँ से आप रिंगटोन को सेट कर दीजिएगा। तो गाइस आप इस टाइप से सेटिंग्स कर दीजिएगा तो आपके फ़ोन्स में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।